आपने कभी पुणे के खड़की रेलवे स्टेशन के बारे में सुना है? कहते हैं कि सफेद साड़ी पहने एक भूतिया औरत पटरियों पर घूमती है। एक रात एक गार्ड ने उसे पटरियों के पास खड़े देखा, दूर कहीं देखती हुई। जैसे ही वह पास गया, वह एक भयानक मुस्कान के साथ उसकी तरफ मुड़ी और फिर गायब हो गई। स्टेशन मास्टर ने बताया कि यह उस औरत की आत्मा थी जो बरसों पहले एक भयानक हादसे में ट्रेन से कटकर मर गई थी। तब से बहुत लोगों ने रात को अजीब से कदमों की आवाज सुनी है और ठंडक महसूस की है। क्या आप खड़की रेलवे स्टेशन जाने की हिम्मत करेंगे?